ये देखो बहुत सारे एवेंजर सीरीज का खिलौना है भाई। पहले मैं तुमको दिखाऊंगा बैटमैन मास्क, ये देखो ये है शानदार बैटमैन मास्क और ये बास्केटबॉल रख दूंगा। फिर मैं तुमको कैप्टन अमेरिका मास्क दिखाऊंगा, ये देखो ये है कैप्टन अमेरिका मास्क। उसके बाद मैं तुमको दिखाऊंगा, ये देखो भाई मशीन गन है, बहुत ही जबरदस्त किस्म का मशीन गन है ये। वाह बहुत जबरदस्त है। चलो फिर मैं तुमको दिखाऊंगा, ये देखो और एक गन और एक फिगर देखो, ये भाई बहुत ही जबरदस्त किस्म का फिगर है ये देखो क्या जबरदस्त है। फिर मैं तुमको दिखाऊंगा फिगर, ये देखो ये है शानदार फिगर, वाह जबरदस्त फिगर है ये। फिर मैं तुमको दिखाऊंगा गॉन्गलेट, ये देखो ये कितना जबरदस्त गॉन्गलेट है और इसकी कवर भी देखो बहुत बढ़िया गन। और ये देखो स्पाइडरमैन फिगर है ये, दिस इज स्पाइडरमैन फिगर और ये थोड़ा सा मोटू है। और फिर ये देखो मेरे पास लाइफ सेवर भी है, ये है लाइफ सेवर। और ये देखो वैनम फिगर, ये है वैनम फिगर, दिस इज वैनम फिगर, वाह। और ये देखो एडिशन वाला स्पाइडरमैन मास्क और ये मैजिक भी है शैंग, ये देखो 2 हो गया, 1 से 2 हो गया। फिर ये देखो ये है आयरन मैन मास्क, दिस इज आयरन मैन मास्क। और उसके बाद ये देखो आयरन मैन गॉन्गलेट, दिस इज आयरन मैन गॉन्गलेट, वाह। और ये देखो सुपर हीरो बैड बॉय मेगा गन, ये है सुपर हीरो बैड बॉय मेगा गन। और मेरे पास ये देखो ये है मिनियंस, ये देखो ये है बहुत ही बढ़िया मिनियंस है। और मेरे पास बो भी है, ये देखो ये है छोटा सा एक बो। फिर ये देखो स्पाइडरमैन पिस्तौल, दिस इज स्पाइडरमैन पिस्तौल। और उसके बाद ये देखो हल्क सुपर हीरोज, ये देखो सुपर हीरोज मिनी बास, दिस इज हल्क सुपर हीरोज मिनी बास। और ये देखो वैनम, ये देखो वैनम गॉन्गलेट, ये है वैनम गॉन्गलेट। और ये देखो स्पाइडरमैन फिगर, दिस इज स्पाइडरमैन फिगर। और ये देखो मशीन कार है ये, ओ भाई बहुत ही पावरफुल मशीन कार है ये। फिर मेरे पास है ये देखो कैप्टन अमेरिका पिस्तौल, ये है ओ हो। वाह। और ये देखो मेरे पास आयरन मैन फिगर भी है, ये देखो ये है आयरन मैन फिगर। और उसके बाद ये देखो कैप्टन अमेरिका फिगर है ये देखो ये है जबरदस्त कैप्टन अमेरिका फिगर। फिर मैं तुमको दिखाऊंगा, ये देखो ये है कैप्टन अमेरिका, ये देखो सुपर हीरो कैप्टन अमेरिका गन, ये देखो ये है सुपर हीरो सब बुलेट कैप्टन अमेरिका गन, वाओ। सो दोस्तों बाय बाय।